शुक्र है ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन में फ्रंट लोड के अलावा टॉप लोड आ गई है, वो एक ब्लेसिंग है आपके लिए। अगर आपके फैमिली मेम्बर 5 से ज़्यादा हैं तो आप जो है वो 12 kg ले सकते हैं। और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आई एम हिना एंड यू आर वाचिंग माय यूट्यूब चैनल हिनाज़ हेवन, मेरा घर मेरी जन्नत में आप सबको खुश आमदीद। तो व्यूअर्स कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। व्यूअर्स आप मेरी वीडियोस को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, उसके लिए आप सबका तहे दिल से बहुत बहुत शुक्रिया। व्यूअर्स कमेंट में जो है आप एक सवाल बहुत बार मुझसे पूछ चुके हैं और मैं चाहती हूँ कि मैं यहाँ पर उसका जवाब दूँ। आपने मुझसे पूछा है कि व्हाट इज़ द डिफरेंस बिटवीन टॉप लोड एंड फ्रंट लोड, यानी कि फ्रंट लोड और टॉप लोड वॉशिंग मशीन के बीच में क्या डिफरेंस है और हमें परचेज करते हुए हमें उस डिफरेंस को मद्देनजर रखते हम किस तरीके से परचेज कर सकते हैं। यानी कि एक रिव्यू लेना चाहते हैं, आप एक राय लेना चाहते हैं। तो देखें व्यूअर्स, मैं खुद एक फ़ीमेल हूँ, मेरे 2 सिजेरियन हुए हैं, मेरे 2 बच्चे हैं, तो मैं तो फ्रंट लोड जो है बिल्कुल यूज़ नहीं कर सकती, क्योंकि उसके लिए बार बार आपको नीचे झुकना पड़ता है, बैठना पड़ता है, कपड़े निकाल रहे हैं, डाल रहे हैं। अच्छा, कपड़े जो है इस तरह की चीज़ है कि या तो आपको कपड़े डेली धोने पड़ जाते हैं या आपको वीक में 2 टाइम्स भी जो है आपको कपड़े धोने पड़ जाते हैं। तो बार बार आपने वॉशिंग मशीन के पास जाके नीचे झुककर बैठना फ्रंट लोड के लिए मेरे लिए तो बिल्कुल पॉसिबल नहीं था, क्योंकि मेरे नी जॉइंट में भी पेन शुरू हो जाता है और मैं बिल्कुल नीचे बैठकर एकदम से उठकर नहीं खड़ी हो सकती। तो उसके लिए मैंने टॉप लोड जो है ली कि शुक्र है ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन में फ्रंट लोड के अलावा टॉप लोड आ गई है, वो एक ब्लेसिंग है आपके लिए। वो टॉप लोड आ गई है, आप टॉप लोड को ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन भी है और टॉप लोड भी है, आप इजीली खड़े होकर उसे यूज़ कर सकते हैं। अच्छा, फ्रंट लोड और टॉप लोड में क्या डिफरेंस है? देखें, डिफरेंस होता है थोड़ा सा स्पीड का, थोड़ा सा ड्रम का, कि फ्रंट लोड का फ्रंट साइड पर डोर होता है, टॉप लोड का टॉप साइड पर डोर होता है। उसका ड्रम जो है मिसाइल मोटर उसके अंदर होती है फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन में, जिसमें वो बहुत तेज़ी से स्पिन करती है और बहुत तेज़ी से जो है वो रेंज और वॉश के टाइम चल रही होती है। जबकि टॉप लोड में जो होता है वो इतनी तेज़ी से नहीं चलती, लेकिन ये है कि उसका वॉश साइकिल से मैं तो सेटिस्फाई हूँ, बहुत अच्छे से कपड़े वॉश हो जाते हैं उसमें टॉप लोड वॉशिंग मशीन के अंदर भी। बहुत सारे व्यूवर्स बोलते हैं कि जब हम परचेज़ करने जाएँ तो हम क्या परचेज़ करें, टॉप लोड वॉशिंग मशीन परचेज़ करें या फिर हम फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन परचेज़ करें। तो उनके लिए मैं एक ही कहना चाहूँगी बात, वो ये कहना चाहूँगी कि देखें, फ्रंट लोड या टॉप लोड दोनों जो है फीमेल्स ने यूज़ करनी है। अगर मेल्स यूज़ कर रहे हैं तो इट्स अप टू यू, मेल्स के ऊपर है कि अगर उनको नी जॉइंट का प्रॉब्लम नहीं है तो वो इजीली जो है फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन ले सकते हैं, क्योंकि आप फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन के लिए आपको बार बार नीचे बैठकर उसमें डालना पड़ता है। फ्रंट लोड को आप ऊंचा नहीं रख सकते क्योंकि वो फिर वॉशिंग मशीन अच्छे से वर्क नहीं करती। जबकि टॉप लोड को आप थोड़ा सा सीमेंट की चौखट वगैरह से थोड़ा सा ऊंचा कर सकते हैं अपनी हाइट के अकॉर्डिंगली, ताकि आपको ज़्यादा झुककर कपड़े ना निकालने पड़े और आप इजीली जो है वो टॉप लोड वॉशिंग मशीन को यूज़ कर लें। अच्छा, एक तो ये था नी जॉइंट का प्रॉब्लम, जिसकी वजह से मैं फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन अवॉइड करती हूँ और फीमेल्स को भी यही बोलूँगी कि उनको नी जॉइंट का मसला बहुत ज़्यादा हो जाता है, तो बेहतर है कि आप टॉप लोड लें, फ्रंट लोड ना लें। फिर इसके अलावा वॉशिंग मशीन दोनों बेस्ट हैं। अच्छा, किसी किसी को जो है शौक होता है कि जी आपने ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन लेनी है तो फ्रंट लोड ही लेनी है, आपने टॉप लोड नहीं लेनी है। अगर आपको शौक है और आपको नी जॉइंट का प्रॉब्लम नहीं है तो मैं तो फ़ौरन से हाईली रिकमेंड करूँगी कि आप वो ही लें। वैसे मैं अपने कमेंट्स में सबको व्यूवर्स को यही बोलती हूँ कि आप जिस कंपनी को लेके सेटिस्फाई हैं आप उसी कंपनी की परचेज़ करें। फिर आपके बजट में जो आती है, जैसे कि सैमसंग और एलजी की वॉशिंग मशीन जो हैं वो बहुत ज़्यादा बजट में हाई हैं, जबकि हायर की डावलिंस की वॉशिंग मशीन जो हैं वो आपकी अंडर बजट आती हैं, यानी कि हर कोई परचेज़ कर सकता है इजीली। तो आपके बजट में जो आती है आप वो लें। फिर उसके बाद केजीज़ के हिसाब भी मैंने आपको बता दिया कि आप अपनी फैमिली मेम्बर्स के हिसाब से केजीज़ का कर सकते हैं कि 2 या 4 फैमिली मेम्बर्स के लिए है तो आप 8 या 8.5 या 9 केजी आपके लिए बहुत बेस्ट है। अगर आपके फैमिली मेम्बर 5 से ज़्यादा हैं तो आप जो है वो 12 केजी ले सकते हैं, और जो कि जॉइंट फैमिली है तो आप 15 केजी लें। ज़रूरी नहीं है कि 2 मेंबर्स हैं, मियाँ बीवी हैं और वो 15 केजी ले रहे हैं, बिल्कुल भी नहीं, वो फिर पैसे का ज़िया है और कुछ भी नहीं है। इसके अलावा एक और मैं फ्रंट लोड और टॉप लोड में डिफरेंस आपको बता दूं कि फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन में आप जैसे आपने स्टार्च यूज़ करना है या आपने नील देना है या आप सोप यूज़ कर रहे हैं या आप ब्लीच यूज़ कर रहे हैं, मतलब आप ज़्यादा वेरिएशंस नहीं कर सकते ज़्यादा। और जबकि टॉप लोड में क्या होता है, टॉप लोड में ईजिली आप मशीन को पॉज करके उसका डोर ओपन कर सकते हैं और उसमें जो कुछ भी एडिशन करनी हो आप ईजिली एडिशन कर देते हैं। आप ब्लीच दे रहे हैं, आप स्टार्च दे रहे हैं, आप कुछ भी कर रहे हैं, वो ईजिली आप कर लेते हैं यूज़।
यूज़ उसको टॉप लोड वॉशिंग मशीन को फ़ौरन से पॉज कर किया और डोर उसका ओपन कर लिया। उसमें से आपने कुछ कपड़े निकालने हैं या डालने हैं वो आप इजीली कर सकते हैं, जबकि फ्रंट लोड में ज़्यादातर जो है ये सहूलत नहीं है कि आप उसका डोर ओपन करें। उसका एक दफ़ा डोर जो क्लोज हो गया तो हो गया, फिर वो पूरा कंप्लीट साइकिल करने के बाद ही ओपन होता है। जबकि टॉप लोड में तो ऐसा नहीं होता। टॉप लोड में आप कभी भी मशीन को पॉज भी कर सकते हैं, कभी भी आप मशीन का डोर ओपन कर सकते हैं और कभी भी उसका कंप्लीट साइकिल आप बीच में रोक कर चेंज भी कर सकते हैं। यानी कि चेंजिंग बहुत ज़्यादा है। और जब वॉशिंग मशीन यूज़ कर रहे होते हैं तो पता लगता है जी डिटर्जेंट आपने कम डाला है, आप उसमें और एडिशन कर सकते हैं, या आपने सोप डालना भूल गए हैं, आप सोप डाल सकते हैं। कुछ ना कुछ भूल जाती हैं, तो उसके लिए मैं कहूँगी टॉप लोड बेस्ट है। जबकि फ्रंट लोड में आपने एक दफ़ा जो चीज़ डाल दी वो फिर आप भूल भी जाएँ तो वो डोर ओपन नहीं होता। इसके अलावा मैंने एक और वॉशिंग मशीन में आपको बताया था फ्रंट लोड वर्ड का एड वॉश के नाम से सैमसंग वालों ने अपनी वॉशिंग मशीन निकाली थी, जिसके ऊपर मैंने वीडियो बनाई थी। लेकिन बहुत सारे व्यूवर्स ने वाकई कमेंट में बताया था कि इट्स हार्मफुल फॉर किड्स, क्योंकि किड्स कभी भी जो है चलती मशीन के अंदर भी उसको ओपन कर सकते हैं डोर को, तो ये सही नहीं है क्योंकि बच्चे हर घर में मौजूद होते हैं। तो आपको फिर मैं नहीं कहूँगी कि आप फ्रंट लोड में एड वॉश लें, फिर मैं आपको यही रिकमेंड करूँगी कि आप टॉप लोड ले सकते हैं। व्यूवर्स इसके अलावा मैंने और रिव्यूज़ बनाए थे टॉप लोड और फ्रंट लोड के ऊपर। जब भी मैं शॉप पर जाती थी तो मैं व्यूवर्स के लिए कोशिश करती थी कि उन्हें एक एक चीज़ डिटेल में बताऊं। केजीज़ के हिसाब से, उनकी कंपनीज़ के हिसाब से मैंने बनाई हैं वीडियोस। आप मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर उन वीडियोस के लिंक ले सकते हैं और उससे आपको काफ़ी हेल्प हो सकती है कि परचेजिंग के वक्त आप चेकआउट कर सकते हैं कि आप किस तरीके से वॉशिंग मशीन परचेज करें, टॉप लोड लें या फ्रंट लोड लें। अगर बहुत सारे जो हैं व्यूवर्स हैं वो चाहते हैं कि जी नॉर्दर्न एरियाज़ में रहते हैं कि उन्हें टेम्परेचर का प्रॉब्लम होता है कि वॉशिंग मशीन में गर्म पानी से कपड़े धोने, ठंडे पानी से साफ़ नहीं धुलते, या उनके यहाँ टेम्परेचर जैसे मरी साइड है, नॉर्दर्न साइड है, अहमदाबाद वगैरह के जी वहाँ पे गर्म पानी से ही कपड़े साफ धुलते हैं, ठंडे पानी से नहीं धुलते, तो हम क्या करें। तो उसके लिए मैं मशवरा दूंगी कि बहुत सारी ऐसी कंपनीज़ हैं जैसे LG या सैमसंग वगैरह जो टेम्परेचर अपने अंदर देती हैं, गर्म पानी डाल सकते हैं। तो वॉशिंग मशीन लेते हुए आप ये चीज़ पॉइंट भी लाजमी मद्देनज़र रखिएगा। आई थिंक सो अब आपको बहुत आसानी से मेरी बात समझ आ गई होगी। ख़ासतौर पे फीमेल्स को टॉप लोड अगर लेना चाहते हैं तो उन्हें क्या करना है, कि किन चीज़ों को मद्देनज़र रखना है, और अगर फ्रंट लोड लेना चाहते हैं तो किन चीज़ों को मद्देनज़र कर जो है वो फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन को परचेज़ कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं और आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो काइंडली आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।